Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आप लोग मेरे सामने देख रहे होंगे कि मैंने बहुत सारी मेडिसिन यहाँ पर रखी हुई हैं। एक्चुअली आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि अगर घर में आपके छोटा बेबी है तो आप लोगों को कौन कौन सी मस्ट है मेडिसिन हैं जो कि आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। फ्रेंड्स, पहले मेन जो हमारी प्रॉब्लम होती है फीवर के लिए हमारे पास है सबसे बढ़िया मेडिसिन है मिक्सट्रा-पी फीवर के लिए। इसमें पैरासीटामोल है और देखिए मैंने यहाँ पर लेबल लिया हुआ है कि ये बुखार में देनी है 1/2 स्पून 4 टाइम्स। एक्चुअली मेरे पीछे से अगर किसी को देने की ज़रूरत पड़ जाए तो इसलिए मैंने इन सब पे लेबल लगाए हुए हैं, और प्रिस्क्रिप्शन फॉर्म हमारे पास हमेशा नहीं होता तो इसलिए मैंने सब पे लिखे हुए हैं कि कितने टाइम देनी है। नेक्स्ट, फीवर के लिए ही मेरे पास अगली है मेफॉट। आप ये भी दे सकते हैं, ये 1/4 देनी है, 1/4 स्पून 3 टाइम्स देनी है, ये भी फीवर के लिए ही है। नेक्स्ट, फीवर के लिए ही मेरे पास नेक्स्ट है ये डोलोपर MDS, ये भी आप दे सकते हैं फीवर के लिए, 2.5 ml देनी है ये। नेक्स्ट है मेरे पास मेफ्टल-P सस्पेंशन, ये भी बहुत अच्छी दवाई है फीवर के लिए। अगर क्रोसिन वगैरह कुछ काम नहीं कर रही हो तो ये आप मेडिसिन है जो ये दे सकते हैं फीवर के लिए। नेक्स्ट मेरे पास मेडिसिन है, ये है कैलपोल 250 mg, आप ये भी दे सकते हैं फीवर में बच्चे को। और इसके अलावा क्रोसिन हमारे पास है ही छोटे बच्चों को देने के लिए। आप इन दवाइयों में से कोई भी 1 या 2 दवाइयाँ हैं वो अपने पास ज़रूर रखिएगा, क्योंकि ये सारी की सारी दवाइयाँ जो हैं वो बहुत अच्छी हैं। इनमें से कोई एक ना एक दवाई आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कि पेट की प्रॉब्लम, गैस वगैरह हो जाती है बच्चों को, तो ये है मेरे पास गैस्ट्रिका ड्रॉप्स। ये पेट की किसी भी प्रॉब्लम के लिए ये बहुत अच्छी दवाई है, आप इसको ज़रूर रखिएगा। नेक्स्ट मेरे पास है पेट की दवाई के लिए, ये है सुपर स्पास ड्रॉप्स, ये भी आप 10 ड्रॉप्स देनी है। ये पेट दर्द के लिए बहुत अच्छी दवाई है। नेक्स्ट है ये मेरी फेवरेट दवाई है, ये है नियोपेप्टाइन। जब मेरा बच्चा छोटा था 3 महीने का 2 महीने का था तो बच्चे को सडनली उसके पेट में दर्द होता था, रोने लगता था, तो इस वाली ड्रॉप ने इतना अच्छा मैजिकल इफ़ेक्ट किए हैं कि जब भी मैं उसे ड्रॉप देती थी तुरंत उसको आराम मिलता था। तो ये मेरी सेकंड या थर्ड मेरी मेडिसिन है ये उसके बाद से, तो ये मेरी फेवरेट वन है। आप लोग इसको चाहे आप अच्छा लगे तो आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स, ये हो गया हमारा नेक्स्ट फ्लू कोल्ड। ये है आपको अगर बच्चे को खांसी जुकाम हो रहा है, बच्चे की नाक बह रही है, जैसे ये हम लोगों ने तब ली थी जब हमारे बेबी को दांत निकल रहे थे और उसके साथ साथ उसका जुकाम भी हो गया था उसको, तो तब ये डॉक्टर ने हमें दी थी फ्लू कोल्ड, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ये फ्रेंड्स कैलिकेरा फॉस्फेरिका है, ये आप लोग दांत निकलने के टाइम पे बच्चे को दे सकते हैं। सिर्फ यही एक ऐसी दवाई है जो कि मेरा बेबी प्यार से लेता है, कोई प्रॉब्लम नहीं करता है, क्योंकि ये मीठी गोलियां हैं इसमें, आप देख सकते हो। तो ये आपको देनी होती हैं 2 टाइम, 2 गोलियां सुबह और 2 गोलियां आप शाम को दीजिए, ये बहुत अच्छी है। आप इसके अलावा ऑस्ट्रो कैल्शियम भी दे सकते हैं, अगर आपके पास ये नहीं है तो ऑस्ट्रो कैल्शियम भी या ग्राइप वाटर, आप इनमें से कुछ भी दे सकते हैं जैसा आपको ठीक लगे। नेक्स्ट फ्रेंड्स, ये है नेज़ोक्लियर। ये नेज़ोक्लियर भी जैसे कि बच्चे की नाक रुक जाती है, कभी सांस नहीं ले पाता है बच्चा, तो ये आप उसकी नाक में दूध पिलाने से पहले आप ड्रॉप डाल दीजिए, तो इससे भी काफ़ी जल्दी आराम मिल जाता है नेज़ोक्लियर से। नेक्स्ट फ्रेंड्स, ये है मेरे पास पेंसोरल, ये जेल है। ये भी हम डॉक्टर ने हमें तब दिया था जब बच्चे के दांत में बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही थी, वो बहुत ज़्यादा मतलब परेशान हो रहा था, सब चीज़ें अपने मुंह में देखकर और दांतों में मिसमिसाहट हो रही थी, तो उसके लिए आप ये जेल जो है वो यूज़ कर सकते हैं, पेंसोरल जेल। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, ये है पेनोमल सिरप जो है डॉक्टर ने हमें उसी टाइम दिया था बच्चे की इरिटेशन रोकने के लिए। बच्चा बहुत परेशान था, सो नहीं पा रहा था, दांतों में इरिटेशन ज़्यादा हो रही थी, ज़ुकाम भी हो रहा था, तो ये डॉक्टर ने हमें दिया। 2.5 ml देना है दिन में 2 बार। तो इसे लेने के बाद जो है वो बच्चा हमारा कम से कम 2-3 घंटे आराम से सोया, और रात को भी दिया तो काफ़ी इससे बहुत फ़ायदा हुआ। तो इरिटेशन के लिए है ये दवाई, कभी भी बिना मतलब कि आपको बच्चा इरिटेट करता हो तो आप इसे दीजिए 2.5 ml, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। नेक्स्ट ये है हमारे पास एमसेट सिरप। ये जो है ये वॉमिटिंग वगैरह अगर बच्चे को हो रही है तो आप उसमें दीजिए, 10 ड्रॉप्स देनी है ये भी, और वॉमिटिंग वगैरह के लिए एमसेट सिरप बहुत अच्छी दवाई है। नेक्स्ट ये है फ्रेंड्स हमारी कोलेजन।
ये बच्चे को दस्त जा रहे हैं तो आप कॉलीजल दीजिए। वैसे डॉक्टर्स नॉर्मल कहते हैं कि अगर बच्चा 4 से 5 बार पॉटी जाता है तो इट्स नॉर्मल, और अगर फिर भी अगर नहीं रुक रहा है तो आप ये दवाइयाँ आप तभी दीजिए क्योंकि 4 से 5 बार बच्चा नॉर्मल जो है वो पॉटी करता है। और अगर उन्होंने हमें दी थी ये वाली मेडिसिन डायोफ, क्योंकि हमारा बच्चा जब दांत निकल रहे थे तो फिर उसको 6 से 7 बार पॉटी जा रहा था, तो हमने एक टाइम दिया तो उसे काफ़ी आराम मिला उससे। देखिए हाफ़ चम्मच 3 बार देनी है, पॉटी वगैरह आती है तो उसके लिए। इसके अलावा सब्स्टिट्यूट में आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, ये है रेसिजल ओ, ये भी दस्त के लिए है। ये जिंको लाइफ है, ये भी आप तभी यूज़ कर सकते हैं। जिंक ड्राई पाउडर फॉर सस्पेंशन, ये भी आप दस्त के टाइम पर बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स मेरे पास है एक ORS का घोल है जो कि मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ। जैसे बच्चे को अगर पॉटी भी आ रहे हैं, उल्टी भी हो रही है, तो आप ORS का घोल हमेशा रेडी रखिए अपने पास। वैसे मैं घर पे बना के भी देती हूँ, चीनी और नमक मिला के आप उसको वो भी पिला सकते हो, क्योंकि बच्चे को डिहाइड्रेशन नहीं होनी चाहिए। जब भी अगर दांतों की प्रॉब्लम की वजह से कुछ बच्चों को वॉमिटिंग होती है, पॉटी जाते हैं बार बार, तो आप ORS का घोल भी अपने पास रख सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट मेरे पास है, ये है पेंड्रम। ये एक्चुअली हमें डॉक्टर ने दिया था जब रैशेज़ हो गए थे बेबी को डायपर की वजह से, और तो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा रहा था और काफ़ी रैशेज़ की वजह से प्रॉब्लम हो रही थी उसे, तो ये हमें दिए थे पेंडम। तो काफ़ी अच्छी क्रीम है, ये रैशेज़ के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। कहीं भी बॉडी पर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप उसके लिए इसे यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये थे सारी मेडिसिन्स जो कि आप लोगों को अपने पास ज़रूर रखनी चाहिए। बाकी अगर इनमें से आप में से कोई मेडिसिन्स है नहीं तो मैं आपको और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको और दवाइयों के नाम बता दूँगी कि जो आपके पास मस्ट होनी चाहिए आपके पास। तो फ्रेंड्स आप इनको ज़रूर रखिएगा, आप अपने बच्चे का ध्यान रखिए, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। अपना और अपने बच्चे का ज़रूर ध्यान रखिएगा। जब तक के लिए थैंक यू।